हेलो एवरीवन। आज के जमाने में स्पाइनल प्रॉब्लम एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, बी इट सर्वाइकल प्रॉब्लम, बी इट थोरेसिक प्रॉब्लम, बी इट आवर लंबर सेगमेंट प्रॉब्लम। तो ये प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आप देखे होंगे कि हमेशा फिजियोथेरेपिस्ट लोग कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करते हैं। तो ये कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट कुछ जो टेक्निक है, ये टेक्निक को एक्चुअली हम लोग फिजियोथेरेपिस्ट लोग बोलते हैं हाई वेलोसिटी लो एम्पलीट्यूड थ्रस्ट मैनिपुलेशन और HVLAT मैनिपुलेशन। तो ये टर्म आपके लिए नया है, लेकिन एक्चुअली टर्मिनोलॉजी है HVLAT। कायरोप्रैक्टिक एक स्पेशल अदर ब्रांच है, लेकिन है सेम टेक्निक। तो आइए, आज हमारे पास में एक लाइव पेशेंट है जिनका काफी सारा प्रॉब्लम है, तो उनके मुंह से सुन लेते हैं कि उनका तकलीफ क्या है। बेसिकली मेरे को जब बैठता हूँ मैं, मेरा बैठ के काम है ज़्यादातर, ठीक है। सो बैठते बैठते मेरे को यहाँ पे पीछे बैक का पीछे पेन होता है, कभी कभी थोड़ा इधर, मतलब बोलने का मतलब है कि शरीर थोड़ा अकड़ा अकड़ा सा लगता है, टाइटनेस फील होता है। टाइटनेस फील होता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि लो बैक में बहुत ज्यादा ही पेन होने लगता है। ओके, स्टिफ लगता है, कड़ापन लगता है, टाइटनेस फील होता है। हाँ। आपका कंप्यूटर यूसेज का काम है। हाँ, मोबाइल कितना देर यूज कर लेते हो आप? मोबाइल, और एक्चुअली एक प्रॉब्लम है कि मैं इस तरीके से कभी कभी लैपटॉप भी चलाता हूँ सो के और ऊपर रख के। तो क्या आपका अर्गोनॉमिक्स प्रॉपर मेंटेन होता है, जैसे जिस पोजीशन में कंप्यूटर रहना चाहिए एंड ऑल? नहीं, वो सब नहीं होता है। तो एक सीटिंग हम लोग आपको अर्गोनॉमिक्स का भी सिखाएंगे कि कैसा करके आपको एक्चुअली लैपटॉप वगैरह यूज करना पड़ेगा, मे बी इन द नेक्स्ट सीटिंग। लेकिन अभी के लिए एक बार हम लोग इस चीज को असेसमेंट कर लेते हैं और उसके बाद ट्रीटमेंट करेंगे। तो आइए देख लेते हैं इनको असेसमेंट कैसे करते हैं। So as he is lying down, let us first assess कि इनका कहाँ पे कौन सा जॉइंट में प्रॉब्लम्स है। तो हम लोग पहले इनका मेल्युलर लेवल चेक करेंगे कि कोई पैर में इनका छोटा बड़ा कुछ डिस्क्रिपेंसी है कि नहीं। ओके, दिस साइड इज लिटिल लॉन्गर। ओके, अब इनका नेक्स्ट हम लोग हिप लेवल चेक करेंगे, वेदर द हिप लेवल्स आर एट सिमेट्री। ठीक है, शोल्डर थोड़ा इनका प्रोट्रूडेड रहता है, मे बी बिकॉज ऑफ पेक्टोरल मसल टाइटनेस। थोड़ा उल्टा लेटिए एक बार, राइट। थोड़ा पैर को बेंड करें दोनों को, ऐसे गैप करके रखिए। लेट अस सी, ऑल राइट। सो दिस साइड इज लिटिल लॉन्गर। ठीक है, अभी आप सीधा हो जाओ पहले एक बार, सही। अभी आपका एडजस्टमेंट चालू करते हैं, सीधा होके लेटिए। ओके, क्या आपका ये लेफ्ट साइड में दर्द है? यहाँ पे इस जगह में दबाने से दर्द है? या यहाँ पे दर्द ज्यादा है या इस साइड में ज्यादा है? लेफ्ट में ज्यादा है ना? ऑलराइट, ढीला छोड़ना, रिलैक्स, टेक डीप ब्रेथ। लंबा सांस लेना है, छोड़ना है, रिलैक्स हो जाओ। लंबा सांस, एक्सेल, सांस छोड़ो। लंबा सांस लेना, सांस छोड़ो। यस, टेक अ डीप ब्रेथ। लंबा सांस लेना है, सांस छोड़ना है, एक्सेल। लंबा सांस छोड़ो। ऑलराइट, ठीक है, इस पोजीशन। अभी उल्टा लेटना है। ओके, अभी इस पोजीशन में हम लोग आपका थोरेसिक स्पाइन को क्रैक करने का कोशिश करेंगे। जरूरी नहीं कि हर बार क्रैक आए, लेकिन जो इंटरनल है वो आना चाहिए। इस जगह में आपको दर्द होता है? थोड़ा नीचे, अराउंड हियर। ओके, ऑलराइट। लंबा सांस लो, सांस छोड़िए। लंबा सांस छोड़िए। टेक अ डीप ब्रेथ। लंबा सांस, एक्सेल आउट। ऑलराइट, टेक अ डीप ब्रेथ, एक्सेल आउट। ऑलराइट, बहुत माइन्यूट सा हो रहा है। लंबा सांस, एक्सेल। लंबा सांस छोड़िए, सांस छोड़े। लंबा सांस छोड़े। अभी थोड़ा मेरी तरफ करवट ले लीजिए, साइड टर्न। डज इट फील एनी रिलैक्स्ड अपर बैक? इसको थोड़ा मोड़े, बेंड करें यहाँ पे, और थोड़ा लूज पहन के आने से ठीक रहता है।
ये हाथ दे दो। Keep it relaxed। एक आ गया ऑलरेडी। वन, टेक अ डीप ब्रेथ, सांस छोड़िए। ओ वाओ, वेरी लाउड साउंड है। ऑल राइट, अब दिस साइड, हेड दिस साइड। हेड नहीं, हेड को इस तरफ दे दो। क्या, इस तरफ घूम के बैठना है। हाँ, देन टर्न टुवर्ड्स माय साइड, मेरी तरफ घूम जाइए। टर्न दिस साइड है, और थोड़ा पास में आ जाइए। लाई डाउन, बेंड दिस, दिस हैंड। ऑलराइट, इसको होल्ड करना टुगेदर, हाथ को ऐसे इंटरलॉक करके यहाँ पे रखना। आदत है क्या बहुत ज्यादा क्रैकिंग करने का सेल्फ? हाँ है ना? ओके, टेक डीप ब्रेथ, लंबा सांस, सांस छोड़ना, लंबा सांस, लंबा सांस। वन, लंबा सांस, टू, एंड वन मोर, थ्री। ऑलरेडी 3-4 आ गया। ओके, ठीक है, फाइन। स्टैंड हियर, थोड़ा घूम जाना। हैंड बिहाइंड द हेड, हाथ को पीछे करो। ऑलराइट, हाथ को इंटरलॉक करना, एल्बोस को टुगेदर कर दो। हाँ, थोड़ा आगे बेंड हो जाओ। ओके, रिलैक्स। 1, 2, गेट बैक, लीन। डिड यू हियर? लाउड एंड क्लियर। ठीक है, एक बार और थोड़ा सी को करेंगे। सीधा लेटना, थोड़ा नीचे आना। इसमें हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा उठना है। हा? थोड़ा गेट अप लिटिल बिट। हाँ, नाउ डाउन, क्रॉस ओवर। लंबा सांस लेना, छोड़ना। 1, छोड़ो, 2, 3। बैक, ठीक। हाउ डू यू फील नाउ? एनी डिफरेंस पहले से? शोल्डर्स में टाइटनेस फील हो रहा है? टाइटनेस है? ठीक लग रहा है। ठीक लग रहा है। ओके, वी विल डू सम शोल्डर एडजस्टमेंट्स। इसको रिलैक्स रखना है, ढीला एकदम। 1, 2, 3। ओके, डाउन, ये वाला, पुट इट डाउन, रिलैक्स। 1, 2, 3। Keep it like this. Oh, loud and clear. Okay, fine. There you go. So, the basic part of chiropractic adjustment is done. इसके बाद हम लोग एडवांस मोडालिटी भी यूज करते हैं, जैसे कि दिस इज अ कायरोप्रैक्टिक गन। अभी हम लोग कायरोप्रैक्टिक एडजस्टर एक्टिवेटर गन के मदद से इनका स्पाइनल मस्कुलेचर को थोड़ा थोड़ा एक्टिव करेंगे। आप उल्टा लेटो, पेट के बल, हाथ को ऐसे रखना है फोरहेड के ऊपर, राइट। ये पॉट जो एप्लीकेटर है, इससे हम लोग बहुत हाई इंटेंसिटी का इनको शॉक्स डिलीवर करते हैं। दीज आर नॉट इलेक्ट्रिक शॉक्स बट मैकेनिकल वाइब्रेशंस काइंड ऑफ शॉक्स, थ्रस्ट बेसिकली। तो यहां से हम लोग एडजस्ट करके वी एडजस्ट द स्पाइन। All right. यहाँ पे थोड़ा पेन लग रहा है ना? ओके,
कुछ इस तरीके से हम लोग इनका एंटायर स्पाइन को ही एडजस्टमेंट करते हैं। ऑलराइट, ओके, तो एडजस्टमेंट इज डन। अभी कैसा लग रहा है? अभी मेरे को बहुत अच्छा फील हो रहा है, थोड़ा खाली खाली सा लग रहा है, जैसे पहले बहुत जकड़ा हुआ लग रहा था, वैसे अभी नहीं लग रहा है, फ्री फ्री लग रहा है वेट। ऑलराइट, सो दिस इज द इफेक्ट। तो ये इफेक्ट को मेंटेन करना है, आपको एक्सरसाइजेस करना है, कुछ हम लोग सिखा देंगे। डू द एक्सरसाइजेस एंड यू शुड बी बैक टू योर वर्क। ओके, थैंक यू।